है नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ सिद्धांत पांडे और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सब कुछ सीखो। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप अपने Asus zenfone मैक्स प्रो MR में कैसे ऐप में फिंगरप्रिंट लॉक लगाएं। ऐप में फिंगरप्रिंट लॉक इसमें ऑप्शन नहीं दिया है, इसीलिए मैं ये वीडियो आपके लिए बनाना ज़रूरत समझा, इसीलिए मैं आपके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। चलिए ज़्यादा देर मत करके इस वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड, Asus zenfone मैक्स प्रो MR में 9.0 का अपडेट आ गया है, लेकिन इसमें अभी तक नहीं दिया है फिंगरप्रिंट लॉक का ऑप्शन। इसीलिए फिंगरप्रिंट लॉक का ऑप्शन दिया है, लेकिन मोबाइल में ऐप में फिंगरप्रिंट लॉक का ऑप्शन नहीं दिया है कि कोई भी लॉक का ऑप्शन नहीं दिया है। इसीलिए मैं आपको अभी बताने जा रहा हूँ कि आप अपने Asus zenfone मैक्स प्रो MR में ऐप में फिंगरप्रिंट लॉक कैसे लगाएं। पहले आप Asus zenfone मैक्स प्रो MR के डाटा ऑन करके क्या कोई भी वाईफाई से कनेक्ट करके प्ले स्टोर में चले जाइए। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपके लिए एक ऐप सर्च करनी पड़ेगी, लॉकडाउन प्रो। ये देखो, लॉकडाउन प्रो सर्च करना है। लॉकडाउन प्रो सर्च करने के बाद इस पहले वाले ऐप में चले जाना है, इसे इंस्टॉल करना है। मैंने पहले इसे इंस्टॉल कर चुका है। इंस्टॉल करने के बाद इसे ओपन करना है। देखो, मैंने एक लॉक दिया है, मैं फिंगरप्रिंट में अब इसे खोलूँगा। देखो खुल गया। अब इसमें ऐसे ऑफ होगा, पहले ऑन कर दीजिए। इस 3 लाइन जो दिख रहा है फ्रेंड, 3 लाइन में चले जाइए। 3 लाइन में चले जाने के बाद यहाँ पर लिखा है सिक्योरिटी में चले जाना। सिक्योरिटी में जाने के बाद यहाँ पर पैटर्न है और फिंगरप्रिंट है। फिंगरप्रिंट को ओपन कर देना है और कोई भी पासवर्ड यहाँ पर देना है, आपको दे देना है। और यहाँ पर बैक करके आप कौन कौन से ऐप में देना चाहते हैं, यहाँ पर ऐसे ड्राइव में देना चाहते हैं, ड्राइव में दिया मैं ऑफ कर रहा हूँ, ऐसे दे सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, ऐसे ही आप अपने Asus zenfone मैक्स प्रो MR में फिंगरप्रिंट लॉक दे सकते हैं। ये वीडियो कैसे रही फ्रेंड ज़रूर कमेंट में बताना और लाइक करना। अभी तक मेरे चैनल में सब्सक्राइब तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और इस एप्लीकेशन का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।